Very good morning, students. Today we are going to cover chapter 7 from your 6th CEVEX book. And in this chapter, we are going to understand advertising. We will understand what advertisement is. We will try and understand the word branding, how the brands are being built, what are the brand values, what are products, how advertisement impact the decisions of the consumers. We will understand how the social values are attached to various products, and definitely we will understand how does an advertisement get made, kaise advertisement banti hai. Lastly, we will also touch advertising and democracy. So let's begin with the chapter. You all must have seen advertisement of one product or another product in the various spheres of life. You must watch them on television. You might have listened them on radio. We see numerous advertisements in newspapers and magazines. Even we see advertisement displayed on various vehicles or various public transport like taxis and rickshaws. Then holdings are there. Whenever you use internet or you go to a particular website, pop-ups keep on coming, which are advertising some product of some service. So why advertisements are there? Advertisements are there to draw our attention to various products. Products, what do you understand by products? Products refer to a thing or service that has been made for being sold in the market. कोई भी ऐसी चीज या कोई भी ऐसी सर्विस जो कि इसलिए बनाई गई है ताकि वो मार्केट में बिक सके और उसको बेचने के लिए जो कंज्यूमर है, कंज्यूमर क्या होता है? कंज्यूमर इज द पर्सन फॉर होम द प्रोडक्ट्स और गुड्स और सर्विसेज हैज बीन मेड और सिंपली हु पेज मनी टू बाय एंड यूज देम. कंज्यूमर क्या है? उपभोक्ता, इसको हिंदी में बोलते हैं, जो कि मनी स्पेंड करके वो सर्विस या गुड जो है वो परचेज करता है. तो इससे प्रोड्यूसर को क्या बेनिफिट होता है? प्रोड्यूसर अर्न द मनी बिकॉज ऑफ द कंज्यूमर. और इसी कंज्यूमर को अवेयर करने के लिए अपने प्रोडक्ट के बारे में, इसी कंज्यूमर को टारगेट करने के लिए, अपनी सेल्स के लिए, अपने प्रोडक्ट की सेल्स के लिए प्रोड्यूसर्स जो होते हैं, जो कि प्रोडक्ट्स को बना रहे हैं, वो एडवर्टीजमेंट को यूज करते हैं ताकि वो अपने प्रोडक्ट की तरफ वेरियस कंज्यूमर्स की अटेंशन को अटेन कर सके. So advertisement, what advertisement do? It draws the attention to various products and describe about them positively so that the consumers become interested in buying them or unki jo sales hain wo enhance ho. So advertisement plays a crucial role in trying to convince a consumer to buy the product that is like advertised. बेसिक टारगेट क्या है कि एक कंज्यूमर इतना ज्यादा अवेयर हो जाए उस प्रोडक्ट के बारे में कि वो उसकी डिमांड करे और उसकी सेल्स जो है वो बढ़ जाए. अब इस चैप्टर में हमने समझना है कि जिस भी प्रोडक्ट की एडवर्टीजमेंट की जाती है, जो भी प्रोडक्ट आपका सेल आउट होता है, उसको क्या चीज कैसे टारगेट किया जाता है, कैसे इमोशनल उसको टारगेट किया जाता है. व्हेन यू गो थ्रू योर बुक ऑन योर द पेज नंबर 81, यू विल सी टू एडवर्टीजमेंट. वन विच इज लाइक अबाउट अ दाल एंड सेकेंड विच इज अबाउट अ सोप. So when you see that, when you will see this advertisement, the advertisement says like, when guests come home, give them the best. Use top taste dal. तो इसके अंदर किस तरह से हिट किया जा रहा है उनके टारगेट को, यानी कि अगर आप एक अच्छे होस्ट हैं तो डेफिनेटली आप जो अपने गेस्ट हैं उनको टॉप टेस्ट दाल जो है वो ही खिलाएंगे. या शो योर चाइल्ड यू केयर, तो वो अगर आप यही एक पर्टिकुलर सोप लेके दे रहे हैं तो वो एक एपिटोमा ऑफ लव या आपकी केयर का एक एपिटोमा बन के जो है एडवर्टीजमेंट आपके माइंड में इम्बाइब कर देगी कि जो प्रोडक्ट हम यूज कर रहे हैं उसको यूज करने के ये बेनिफिट है. और ये बहुत ही जिसको बोलते हैं ना, बहुत ही फोर्सफुली आपके माइंड में कहीं ना कहीं रजिस्टर हो जाते हैं और इसी की वजह से आप जो है मतलब एक्साइट हो जाते हैं या इम्प्रेस्ड हो जाते हैं और आप उस प्रोडक्ट की डिमांड करते हैं. लाइक नॉर्मली वेरी
it means very appropriate example of this would be Colgate has advertisement its product, that is a toothpaste. Basically, it was dealing in toothpaste. So it has like advertisement in its product in such a way that now normal people, whenever they like want to purchase a toothpaste, they will go to a grocery shop, they will go to a shopkeeper and say, give us a Colgate. Normally, give us a, or the Pepsodent has made such a like branding name, such a reputation in the world of consumer world, mind of consumer, that whenever a consumer will go to a store, it will demand for a, give me a Pepsodent. They will never say, give me a toothpaste, right? तो ये एडवर्टीजमेंट का ही इम्पैक्ट है कि लोग पर्टिकुलर ब्रांड को नेम करते हैं इंस्टेड ऑफ द प्रोडक्ट. हम जाके ये नहीं बोलते कि हमें एक टूथपेस्ट चाहिए, हम सीधा जाके बोलते हैं हमें कोलगेट चाहिए या हमें पेप्सोडेंट चाहिए या हमें क्लोजअप चाहिए, क्योंकि उनकी ब्रांड बन गई है. अब व्हाट इज दिस ब्रांडिंग, ये क्या ब्रांड बनना होता है, ये कैसे हम अंडरस्टैंड करें कि ये जो वर्ल्ड है ब्रांडिंग क्या होता है, और हाउ लाइक ब्रांडिंग इज सेंट्रल टू एडवर्टीजमेंट, किस तरह से ब्रांडिंग जो है एडवर्टीजमेंट इसी के इर्द गिर्द घूमती है. तो इफ आई डिफाइन ब्रांड, ब्रांड रेफर्स टू अ स्पेशल आइडेंटिफिकेशन और नेम दैट इज एसोसिएटेड विद अ प्रोडक्ट. Such identification is created through the process of advertisement. Advertisement ही किसी product की branding जो है उसको enhance करती है, उसकी brand बनाती है, लोगों के mind में उसको registered करती है. तो जब आप किसी भी चीज को, किसी भी product को special identification मिल गई, like Colgate को एक special identification मिल गई कि toothpaste का, तो लोग नाम ही नहीं ले रहे कि we require toothpaste. They just go to the shopkeeper and they demand for that particular product. तो इतनी वैल्यू कहाँ से आई? एडवर्टीजमेंट हैज मेड दिस मच वैल्यू ऑफ दिस कोलगेट टूथपेस्ट की डायरेक्टली जाके उसी की डिमांड हो रही है, एंड व्हाट इन रिटर्न, उसकी सेल्स बढ़ेंगी, शॉपकीपर ज्यादा से ज्यादा वो प्रोडक्ट रखेगा, उसको सेल होगी, और जो प्रोड्यूसर है कोलगेट कंपनी जो है वो और ज्यादा इसकी प्रोडक्शन करेगी, बिकॉज एडवर्टीजमेंट की वजह से उनकी सेल्स जो है उसमें हाइक आया है. तो दिस इज लाइक ब्रांडिंग एडवर्टीजमेंट किस लिए, टू इन्फ्लुएंस, यानी इन्फ्लुएंस कर देना. दिस रेफर टू द पावर टू चेंज व्हाट समवन बिलीव्स और डस, मतलब आपके माइंड में ये चीज रजिस्टर हो गई है कि आपको अगर ब्रश करने के लिए कुछ प्रोडक्ट चाहिए तो आपको कोलगेट ही चाहिए. वो ब्रांडिंग इतनी हो गई है उसकी, इतना ज्यादा इन्फ्लुएंस कर दिया है, इतना ज्यादा आपको इस चीज को विश्वास करने पर एडवर्टीजमेंट में मजबूर कर दिया है कि अब वो आपकी सबकॉन्शियस माइंड में ही सीप अप हो गई है. ब्रांडिंग की वजह से लाइफस्टाइल में भी बहुत इफेक्ट आता है. लाइफस्टाइल मींस, लाइफस्टाइल रेफर्स टू पीपल्स लाइव्स बीइंग आइडेंटिफाइड बाय द प्रोडक्ट्स दे ओन, द क्लोथ्स दे वेयर, द प्लेस दे ईट इन. सो दिस इज लाइफस्टाइल. व्हेन पीपल गो फॉर ब्रांडेड प्रोडक्ट्स, इट इज लाइक recognized as a symbol of high like high class society. Like if we meet a person, say we met two person, no, say today I met two person, one person is wearing very simple clothes, local made clothes, another person is wearing some branded clothes like Levi's or something. तो एक जो इम्पैक्ट आता है ना मेरे माइंड में वो यही आएगा कि भाई ये जो इंसान है ये हाई फाई है, ये हाई क्लास को बिलोंग करता है, क्योंकि इसने जो प्रोडक्ट्स पहने हुए हैं उनकी एक ब्रांड वैल्यू है, उनकी एक रेपुटेशन है. आई नो कि वो चीज जो प्रोडक्ट है उसके ऊपर उसने कितना स्पेंड किया होगा. लाइक समबडी, इफ समबडी इज वेयरिंग अ शूज ऑफ एडिडास एंड समबडी इज यूजिंग, समबडी इज वेयरिंग अ लोकल शू जिसकी कोई ब्रांड नहीं है, जिसकी कोई नाम नहीं है, तो एक इम्पैक्ट मेरा आएगा कि ओके ये आदमी नॉर्मल ही है, और जिसने ब्रांडेड प्रोडक्ट्स पहने होंगे आई विल गेट इम्प्रेस्ड बाय सीइंग द अपीयरेंस ऑफ दैट पर्सन. तो दिस इज द पावर ऑफ द ब्रांड्स, ऑफ द ब्रांडिंग की, जिसकी वजह से लोग जो है वो एक फर्स्ट इम्प्रेशन ही ऐसा हो जाता है, राइट? सो
कितनी बार एडवर्टीजमेंट इज ऑल अबाउट ब्रांडिंग, बिल्डिंग ब्रांड्स. एडवर्टीजमेंट ही किसी प्रोडक्ट के ब्रांड को जो है बिल्ड करती है. एट अ वेरी बेसिक लेवल ब्रांडिंग मीन्स स्टैम्पिंग अ प्रोडक्ट विद अ पर्टिकुलर नेम और साइन. दिस इज डन इन ऑर्डर टू डिफ्रेंशिएट इट फ्रॉम अदर प्रोडक्ट्स इन द मार्केट, राइट. ब्रांडिंग से क्या फायदा है कि आपके प्रोडक्ट की एक अलग आइडेंटिफिकेशन बन गई है, उसका एक अलग नेम बन गया, उसकी अपनी एक रेपुटेशन बन गई है, और इस रेपुटेशन को बिल्ड करने में, इस ब्रांडिंग को बिल्ड करने में एडवर्टीजमेंट करनी पड़ती है किसी भी प्रोडक्शन हाउस को, और एडवर्टीजमेंट पे उनको स्पेंड करनी पड़ती है प्लेंटी ऑफ मनी, टन्स ऑफ मनी. क्योंकि अभी हम समझेंगे कि किस तरह से एडवर्टीजमेंट बनती है, किस तरह से उनके लिए टेक्नोलॉजीज यूज होती है, और क्या उनके पीछे मनी स्पेंड की जाती है, राइट. जैसे कि अब ये जो ऊपर हमने जिस एडवर्टीजमेंट जो आपकी बुक में थी, जो टॉप तेज दाल की हमने दी, तो एक ब्रांडिंग बन गई कि एक साइकोलॉजिकल या इमोशनली टारगेट किया गया कंज्यूमर को कि अगर आप एक अच्छे होस्ट हैं तो आप अपने गेस्ट को यही चीज खिलाएंगे. और इस चीज के अंदर साइकोलॉजी ह्यूमन करेक्टरिस्टिक होती है टू लाइक अपनी एक अच्छी इमेज रखने की, एक सुपेरियरिटी दिखाने की. तो वो सुपर जो सुपर उसका एक कॉम्प्लेक्स है, उस चीज को सेटिस्फाइड करने के लिए ये एडवर्टीजमेंट जो है वो उनके इमोशनल चीज को, कंज्यूमर के इमोशनल इमोशंस को टारगेट करती है, और उसी से ही वो सेल्स जो है किसी भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट की यूज करती है. क्योंकि अगर मैं यहाँ आपको समझाऊं तो दाल जो पर्सेस है वो लूज भी मिलती है ग्रोसरी शॉप्स पे. यू नो वी यूजली नो दैट दाल बाय देयर डिफरेंट टाइप्स, लाइक मसूर की दाल, कितनी सारी दाल होती है, और हम उनके ब्रांड नेम से नहीं जानते. लेकिन एक कंपनी मसूर की दाल को पैकेट में पैक करके और उसको स्पेशल नेम दे देती है. इट नीड्स टू डू दिस सो दैट वी डोंट कंफ्यूज द दाल इन दैट पर्टिकुलर पैकेट विद द दाल दैट इट सो लूज. दे डिसाइड टू, जैसे इन्होंने अपनी दाल को एक नाम दिया टॉप टेस्ट दाल, उसकी वजह से उस प्रोडक्ट की ब्रांडिंग कर दी. अब उसमें क्या, उन्होंने साफ दाल पैक की है, तो लोगों के माइंड में एक हो जाता है कि जो लूज दालें हैं वो साफ नहीं है, हाइजीनिक नहीं है, जबकि ये जो टॉप, ये जो कंपनी टॉप टेस्ट दाल बेच रही है इनकी हाइजीनिक है, पैक्ड है, तो वो लोग उसी को ज्यादा प्रेफर करने लगते हैं, ठीक है. और दूसरी एडवर्टीजमेंट थी एक सोप के बारे में. मार्केट में देयर आर मेनी सोप्स इन द मार्केट टुडे. इन बिगर टाउन्स एंड सिटीज वी नो लॉन्गर जस्ट से सोप बट रेदर रेफर टू देम यूजिंग द डिफरेंट नेम ऑफ द कंपनी. हम जैसे आई हैव टोल्ड यू कोटिंग द एग्जाम्पल ऑफ टूथपेस्ट, सिमिलरली इन योर बुक इट इज लाइक डिस्क्राइब दैट वेन एवर वी गो टू परचेज सोप वी डोंट से दैट गिव अस अ सोप, वी विल से गिव अस डव, गिव अस लक्स, ऐसे ही बोलते हैं ना, सर एक लक्स दे दीजिए, अंकल एक डव साबुन दे दीजिए. हम ऐसा सिंपली नहीं बोलते एक साबुन दे दें. अगर हम ऐसा बोले भी ना कि साबुन दे दें, तो शॉपकीपर हमसे क्रॉस क्वेश्चन करेगा विच सोप, राइट, कौन सा ब्रांड आपको चाहिए, कौन सा प्रोडक्ट, किस कंपनी का प्रोडक्ट आपको चाहिए. तो दिस इज द ब्रांडिंग विच हैज बीन लाइक बिल्ड यूजिंग द एडवर्टीजमेंट्स. So, given the many soaps in the market, the company will have to give the soap a different and special name. Or by doing this, they create another brand of soap. Just naming the product may not make us buy it. सिर्फ नाम दे दिया किसी कंपनी में तो ऐसा तो नहीं है हम उसको buy करने चले जाएंगे. Until and unless कंपनी जो है एडवर्टीजमेंट के थ्रू हमें कन्विंस कर देती है कि हमें उसी के प्रोडक्ट को खरीदना है. जब आप रिपीटेडली टेलीविजन में, मैगजीन में, न्यूज़पेपर में देखेंगे कि डव गिव्स दैट सॉफ्ट टच, इट मेक्स योर स्किन ग्लो, तो माइंड आपका जो है वो डव की तरफ चलेगा कि आई नीड डव, इट इज गोइंग टू मेक माई स्किन ग्लोइंग एंड सपल, सो व्हाट आई विल डिमांड फॉर डव ओनली, बिकॉज एडवर्टीजमेंट हैज इम्बाइब्ड इन माई माइंड, इट हैज लाइक टारगेटेड मी इमोशनली कि दिस इज द बेस्ट थिंग फॉर मी एंड आई हैव टू गो फॉर दैट पर्टिकुलर थिंग. सो द टास्क ऑफ क्रिएटिंग अ ब्रांड डजंट स्टॉप एट गिविंग द प्रोडक्ट अ स्पेशल नेम. लाइक आपने नाम दे दिया तो ऐसा नहीं कि वो बिकने लग जाएगी, उसके लिए आपको एडवर्टीजमेंट को यूज करना पड़ेगा, राइट. अब इसका एक और चीज, एडवर्टीजमेंट का एक और चीज देखते हैं. लाइक नाउ सपोज दाल की जो ब्रांडिंग थी वो हो गई,
एक दाल थी जो गेस्ट को बेस्ट बता रही थी, एक दाल है जो गिव योर चिल्ड्रन ग्रेट फूड वैल्यूज. नेक्स्ट पेज पे जब आप देखेंगे यू विल सी अनदर दाल विच इज नेम्ड एज बेस्ट देस दाल एंड बट इट इज टारगेटिंग, इट इज लाइक टारगेटिंग कि अगर आप ये दाल खिलाते हैं तो आप अपने बच्चों को बेस्ट चीज दे रहे हैं. तो जो पेरेंट्स खुली हुई दाल खरीद के खिला रहे हैं, क्या वो अपने बच्चों की केयर नहीं करते? क्या वो अपने बच्चों को अच्छे प्रोडक्ट्स, अच्छा साफ सुथरा खाना नहीं खिला रहे हैं? क्या वो उसके लिए स्पेंड नहीं कर रहे हैं? नहीं. लेकिन क्या टारगेट किया जाता है कि अगर आप यही दाल खिलाएंगे तो एक साइकोलॉजिकली इम्पैक्ट, इमोशनली उनको टारगेट किया जाता है, तो ही आप अपने बच्चों को एक ग्रेट फूड वैल्यू जो है प्रोवाइड करें. कंज्यूमर इसके अंदर कंफ्यूज हो जाता है, राइट? वो डिफरेंस नहीं बता पा रहा कि टॉप टेस्ट दाल के दाल में क्या डिफरेंस है और बेस्ट टेस्ट दाल की दाल के अंदर क्या डिफरेंस है. द मैन्युफैक्चर हैज टू गिव द कंज्यूमर अ रीजन टू प्रेफर अ पर्टिकुलर ब्रांड. सब कुछ छोड़ के मार्केट में इतनी सारी ऑप्शंस है, आप ही का प्रोडक्ट क्यों खरीदे? तो उसके लिए वो एक चीज जो है अपने एडवर्टीजमेंट के थ्रू क्लेम करते हैं. लाइक सिर्फ नेम से कोई चीज नहीं बिकती, एडवर्टीजमेंट्स के थ्रू वो क्लेम करते हैं सर्टेन स्पेशल वैल्यू फॉर देयर ब्रांड. लाइक डव का मैंने बोला कि आपकी स्किन ग्लो करेगी, इट इज लव, इट इज नॉट डव, इस तरह के एडवर्टीजमेंट सुनते हो ना आप लोग, तो वो कहीं ना कहीं हमारे माइंड में हो जाता है कि इफ वी आर यूजिंग डव वी आर डूइंग द बेस्ट थिंग टू आवर स्किन. जबकि ये बेस्ट थिंग इफ आई सिंपल यूज अ बेसन उपटन एट माई होम दैट कैन बी डन, दैट कैन बी अचीव्ड, बट नॉर्मल सोप से भी मेरा स्किन क्लीन हो जाएगा. ठीक है ना, आजकल आप देख रहे हैं ना एडवर्टीजमेंट से कोविड के लिए, इफ यू आर यूजिंग दिस दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट तो आप सेफ हैं, इफ यू आर यूजिंग दिस पर्टिकुलर डिसइंफेक्टेंट तो आप लोग सेफ हैं. तो एडवर्टीजमेंट की यही है टारगेट्स, यही करना है ताकि जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी सेल जो है वो एनहांस हो सके. अच्छा, आपने देखा दाल के एग्जाम्पल से हमने देखा कि कंज्यूमर कंफ्यूज भी है कि किसके अंदर क्या चीज ज्यादा वैल्यूएबल है. फ्रॉम द एडवर्टीजमेंट यू कैन नाउ सी दैट द टू दाल्स आर सेइंग टू डिफरेंट थिंग. टॉप टेस्ट दाल क्लेम कर रही है कि इट इज अ लाइक सोशल ट्रेडिशन ऑफ ट्रीटिंग द गेस्ट एक्सट्रीमली वेल, राइट? जबकि बेस्ट तेल दाल क्या अपील कर रही है कि अगर इफ यू आर कंसर्न अबाउट योर चाइल्ड हेल्थ, इफ यू आर गिविंग दम गुड थिंग टू ईट, यू विल परचेज आवर प्रोडक्ट. Values such as treating our guests well and making sure our children get nutritious food are used by brands to create brand value. These brand values are conveyed through the use of visuals and words to give us an overall image that appeals to us. Now, let's discuss about brand values and social values. Advertisements are an important part of our social and cultural life today. We watch advertisements, discuss them and often judge people according to the brand product they use. मैंने बोला कि मैं दो लोगों से आज मिली. One is using normal locally made product. वो local tailor से सिला हुआ shirt पहने हुए और locally shoe जो है local company की बनी हुई है. और दूसरी तरफ एक मैं एक lady से मिल रही हूँ जिसने branded website की कुर्ती पहनी हुई है, मेट्रो के शूज पहने हुए हैं, गुची का पर्स कैरी कर रही है. तो एक जो इन्फ्लुएंस आता है जो एडवर्टीजमेंट की वजह से जो पावर मिल गई उसको, तो वो मेरा माइंड सेट जो है जज करने में मुझे लगेगा कि ये वेल टू डू है और ये बढ़िया है. एक ऐसा इम्पैक्ट आ जाएगा जो कि बेसिकली हो सकता है जो बंदा, जो इंसान नॉर्मल लोकल मेड चीजें प्रोडक्ट यूज कर रहा है वो हाईली इंटेलिजेंट हो, हाईली एजुकेटेड हो, लेकिन सुपरफिशली देखने पे मेरे जो एक जिसको आप कहते हो ना, जो मैं मानूंगी हाँ भाई इस बंदा जो है अच्छा बैकग्राउंड है, अच्छा रिच बैकग्राउंड है, इन्फ्लुएंशियल है, तो ऐसा ब्रांडिंग की वजह से मेरे माइंड के अंदर उनसे बातचीत करने से पहले, उनके साथ कम्युनिकेट करने से पहले ये इम्पैक्ट मेरे माइंड में आ जाएगा. सो एडवर्टीजमेंट आर गिवन सच अ पावरफुल सोर्स ऑफ इन्फ्लुएंस इन आवर लाइफ. वी नीड टू बी एबल टू अंडरस्टैंड वे इन विच दे वर्क. और ये सिर्फ सामने वाले को नहीं, इफ आई एम वियरिंग अ ब्रांडेड थिंग ना, तो मेरे अंदर एक बहुत ही कॉन्फिडेंस, मेरा लेवल हाई हो जाता है कि यार मैं लाइक आई एम वेरी कॉन्फिडेंट. व्हाई वी आर ऑल गोइंग आफ्टर ब्रांडिंग की एडवर्टीजमेंट ने एक हमारे माइंड के अंदर एक चीज भर दी है कि इफ यू वी आर यूजिंग दिस पर्टिकुलर ब्रांड वी आर सुपीरियर. इस तरह की फीलिंग्स जो है वो हिट की जाती है,
right? There are number of like advertisement in your books which will like show you कि किस तरह से target किया जाता है. अब branding doll जो है वो हमेशा cost करेगी ज़्यादा loosely sold doll से. क्यों? Because उसके अंदर उसकी packaging की भी cost आएगी और उसकी advertisement की भी cost आएगी. ऑब्वियसली जो एक प्रोडक्शन हाउस है जो वो प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रहा है उसकी कॉस्ट भी लग रही है. आपने दाल जो है किसान से खरीदी या मंडी से दाल खरीदी और आप उसको खुले में एक थैले में भर के बोरे में भर के एक आपने वेइंग मशीन ली और उसको बेचना शुरू कर दिया. आपको उसके लिए एक कैरी बैग जो भी है वो चाहिए. आप उसको बेच रहे हैं, इसके अंदर आपकी क्या कॉस्टिंग है? जो आपका प्रोडक्ट की कॉस्ट लगी जो आपने खरीदी दाल उसकी कॉस्ट है. आपका जो सेटअप है लाइक वेइंग मशीन ये है और आपने जो कैरी बैग्स दिए वो आपका है. लेकिन अगर आप इस दाल को पैक करके इसको एक नेम देके ब्रांड करेंगे तो आपकी कॉस्ट ऑब्वियसली इंक्रीज हो जाएगी. लाइक आपका जो कवर होगा उसके आप अपना नाम एक नाम लेंगे, ठीक है? आपको वो नाम रजिस्टर कराना पड़ेगा, वहां आपको मनी पे करनी है, देन उसको प्रिंट कराएंगे जो उसके पैकेजिंग के पेपर होंगे जिसके अंदर वो पैक होगी वो चीज होगी, उसको क्लीन करवाएंगे, उसको पैक करवाएंगे, तो इस सब में कॉस्ट होगी. फिर आप एडवर्टीजमेंट जो कंपनीज हैं वो भी तो फ्री में तो नहीं करेंगे ना, वो भी एक बहुत उनके पीछे भी बहुत इन्वेस्टमेंट होती है तो वो भी आपसे चार्ज करते हैं. फिर आप एडवर्टीजमेंट पे स्पेंड करोगे तो ऑब्वियसली जो आपका प्रोडक्ट होगा वो कॉस्टलियर होगा कंपेरेटिवली टू द लूजली सोल्ड दाल, ठीक है? However, because of the advertisement, people who can't afford top this dal might begin to feel that they are not treating their guests properly. Psychologically, अगर आप branding चीजें नहीं पहन रहे, अगर आज मैं branded कपड़े नहीं पहन रही हूँ तो कहीं ना कहीं मेरे mind में until and unless I am very strong, मेरे mind में ये feeling seep up होगी यार, I'm not capable to buy this product. तो मुझे अपने अंदर एक गिलानी जिसको बोलते हैं ना, एक guilt feeling आएगी कि आई एम नॉट कैपेबल टू गो टू दैट लेवल. तो वो मुझे नेगेटिवली इम्पैक्ट करेगा मेरे उसको और मेरी जो हेल्थ है मेंटल हेल्थ है उसको वो एडवर्सली इफेक्ट करेगा. तो बिकॉज ऑफ द एडवर्टीजमेंट ग्रेजुअली पीपल बिलीव दैट द ब्रांडिंग थिंग्स आर गुड, ब्रांडेड थिंग्स आर गुड एंड दे वॉन्ट टू परचेज देम एट एनी कॉस्ट, राइट? और बट इन रियालिटी एक्चुअली रियालिटी क्या होती है, देर इज अ वेरी लिटिल डिफरेंस बिटवीन द प्रोडक्ट्स विच आर लाइक सोल्ड लूज एंड द सोल्ड वन. हाइजीन का नो डाउट डिफरेंस होता है, डिफरेंस है लेकिन इतना एक्यूट डिफरेंस नहीं होता. लेकिन वी आर जस्ट मेड टू इमेजिन द डिफरेंस बिकॉज ऑफ द एडवर्टीजमेंट. ये एडवर्टीजमेंट देखें कितना रोल प्ले कर रही है. लाइक अगर आप एक केयरिंग मदर हैं, आप अपने बच्चे की केयर करते हैं तो आप उसको जॉनसन्स बेबी सोप से नहलाएंगे, उसको जॉनसन्स बेबी सोप से शैम्पू से उसका हेयर वॉश करेंगे, तो ये चीजें जो है हमारे माइंड में आ जाती है. अब जब भी बेबी होता है बिकॉज हम बेबीज को लेके एक्सट्रीमली केयरफुल होते हैं, वी लाइक जस्ट वॉन्ट टू शॉवर एक्स्ट्रा केयर एंड लव ऑन देम, वट वी डू वी विल गो टू द मार्केट एंड इमीडिएटली डिमांड फॉर जॉनसन एंड जॉनसन, राइट? अभी पीछे क्या हुआ था मार्केट के अंदर, जॉनसन एंड जॉनसन के अगेंस्ट बहुत सारा रिसर्च आया था कि उनके प्रोडक्ट यूज करने से बेबीज को हार्म होगा या कैंसर के चांसेस हैं. तो क्या हुआ कि उनकी जो उनकी इमेज थी जो इतनी सालों से उन्होंने ब्रांडिंग की थी वो बहुत ही बैडली हिट हुई और उनकी सेल्स जो है बहुत ज्यादा लो गई और उसका फायदा उठाया लोकल मेड कंपनी हिमालयाज ने और उन्होंने अपने क्या प्रोपोगेट करना शुरू कर दिया कि हमारे लोकल हैं, ज्यादा केयरिंग है, नेचुरल प्रोडक्ट से बने हैं, हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं. तो हिमालय की जो थी एडवर्टीजमेंट उस टाइम उन्होंने हिट करना शुरू कर दिया जो भी जॉनसन के इल इफेक्ट्स थे उनको दिखाने के लिए कि हमारे प्रोडक्ट के अंदर ये इल इफेक्ट्स नहीं है और आप हमारा प्रोडक्ट यूज करें. तो इस तरह से एक मतलब डिफरेंट एडवर्टीजमेंट जो है हिट भी करती हैं, एक दूसरे को टारगेट भी करती हैं और दूसरे के जो बैड इम्पैक्ट्स होते हैं उनको हाईलाइट करके अपने प्रोडक्ट्स के अपने जो ब्रांड है उसको हाईलाइट भी करती है. तो इस तरह से जो है वो मार्केट को टारगेट करती है. पर्पस क्या है? कंज्यूमर को एल्योर करना, कंज्यूमर के माइंड में अपने प्रोडक्ट के लिए इतनी रेपुटेशन बनाना कि कंज्यूमर डायरेक्टली वो ही प्रोडक्ट डिमांड करे. अल्टीमेटली व्हाट विल हैपन विद द कंज्यूमर विल डिमांड फॉर देयर पर्टिकुलर प्रोडक्ट, इट विल एनहांस द सेल ऑफ देयर प्रोडक्ट एंड दे विल अर्न प्रॉफिट फ्रॉम देम. सो दिस इज वेयर एडवर्टीजमेंट, बिकॉज
a consumer, suppose Adidas, the producers of this Adidas shoe or this sportswear or something, they will not come to people, they can't come to house to house and sell their product. It's a, such a bigger production house. तो वो एडवर्टीजमेंट उनके बिहाफ पे लोगों के माइंड में डाल रही है और अच्छा खासा पैसा वो स्पेंड करते हैं, अच्छी खासी एडवर्टीजमेंट करते हैं, इम्पाइप कर देते हैं आपके माइंड में कि इफ यू आर यूजिंग एडिडास यू आर द बेस्ट, राइट? एंड देन पीपल लाइक दे गो टू, इवन आई हैव सीन कई बच्चे जो कि पेरेंट्स के ऊपर प्रेशर बनाते हैं कि हमें तो चाहिए तो हमें यही प्रोडक्ट चाहिए, हमें दूसरा प्रोडक्ट नहीं चाहिए, आप मुझे एडिडास का लोअर लेके देंगे तो ही मैं पहनूंगा, आप मुझे एडिडास के शूज लेके देंगे तो ही इस गेम में मैं पार्टिसिपेट करूंगा, अदरवाइज नहीं करूंगा. सो मेनी अ टाइम्स दीज आर द बैड इफेक्ट्स. तो इस चीज को हमें देखना है, एनालाइज करना है कि वाकई जो एडवर्टीजमेंट बता रही है क्या वो चीज सही है, क्या वो चीज ऐसी है. आप थम्सअप की एड देखते हैं लेटली, क्या एडवर्टीजमेंट हो रही है कि दैट वन रणबीर सिंह इज लाइक जंपिंग एंड वो मम्मी वाली आ रही है ना जो वो एयर बैलून में जंप करता है और वो थम्सअप को चूज करता है इंस्टेड ऑफ द गोल्ड स्कल्पचर. तो वो मतलब दिखा रही है तू नहीं समझेगा, मतलब इसकी इतनी हाई वैल्यू है. तो व्हाट इज एडवर्टीजमेंट डूइंग कि वो एक उस प्रोडक्ट को यूज करेंगे ना, जब आप थम्सअप पियेंगे तो आपको बड़ा अच्छा फील करेगा, आप लगेगा, आपको लगेगा हाँ जी जैसे रणवीर सिंह इतना स्टंटफुल है मैं भी पी के ऐसा हो गया. ऐसा होता है, लोगों के माइंड में ये चीज आ जाती है कि मैं ये प्रोडक्ट जिसकी इतनी एडवर्टीजमेंट हो रही है वो यूज कर रहे हैं तो मैं तो बहुत बहुत ही ब्रांडिंग हूँ. बट अगर हम उसको डीपली देखें तो कोल्ड ड्रिंक्स आर नॉट गुड फॉर आवर हेल्थ, दैट इज अ फैक्ट. बट एडवर्टीजमेंट इज नॉट शोइंग यू दैट पर्टिकुलर थिंग, एडवर्टीजमेंट इज जस्ट शोइंग द पॉजिटिव थिंग्स ऑफ अ प्रोडक्ट. सो दैट बट वी नीड टू अंडरस्टैंड कि उनका बिजनेस है वो तो एडवर्टीजमेंट करके अपने जो प्लस पॉइंट्स हैं वो दिखाएंगे. कहीं ना कहीं पेरेंट्स, बच्चा कहेगा जी मुझे तो चाय दूध कुछ नहीं पीना, मुझे लस्सी वस्सी छाछ वाछ कुछ नहीं पीना, मुझे तो कोल्ड ड्रिंक ही पीना है. छोटे बच्चों को मोस्ट ऑफ द टोडलर दे समटाइम लाइक क्रेव फॉर कोल्ड ड्रिंक्स, राइट? एंड पेरेंट्स भी उनको दे देते हैं लेकिन दे देमसेल्फ नो कि दीज कोल्ड ड्रिंक्स आर नॉट गुड फॉर हेल्थ, राइट? जो न्यूट्रिशन बच्चे को दूध से या लस्सी से बटर मिल्क से मिलेगा वो कभी भी कोल्ड ड्रिंक से नहीं मिल सकता. लेकिन इतनी ब्रांडिंग हो गई है, इतनी एडवर्टीजमेंट हो गई है कि अगर आपके घर में कोई गेस्ट आता है आप उसको शिकंजी आम पाना ऐसी चीज पिलाते हैं तो वो आप मतलब ऐसे ही बड़ा लो सा फील करते हैं और सामने वाला भी बोलता है शिकंजी ले आए, ठीक है? कोल्ड ड्रिंक पिलाने से एक अच्छा आता है, देखो ये थम्सअप की इतनी ऐड है हम थम्सअप आपको पिला रहे हैं, राइट? जबकि एक्चुअली फैक्ट क्या है कि न्यूट्रिशियस हेल्दी जो ड्रिंक्स है वो हमारे घर के बने हुए आम पाना शिकंजी नींबू पानी ये सब है, राइट? लेकिन हम क्या है सिर्फ ब्रांडिंग ने एडवर्टीजमेंट ने हमारे माइंड में ये इम्बाइब कर दिया. तो आप एडवर्टीजमेंट्स देखो, प्रोडक्ट्स के प्लस माइनस देखो लेकिन खुद एनालाइज करो एंड देन गो फॉर अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट. So I think this much we need to cover in this session. Rest of the chapter we will take up in the next class. Just read this chapter after watching the video and be prepared with your doubts. In the doubt class I will be discussing all your doubts regarding this chapter. So that's all from my end in this session and we will cover this chapter in the next class. Bye for now. Good morning students. Today we will be finishing chapter 7 of your civics book which is about understanding advertisement. In the last class we have understood the role of advertisement in our life. We have understood that advertisement draw attention of consumer to various products which in turn helps the producers or the production houses to enhance their sales. Right, advertisement is all about building brands. By branding, we mean stamping a product with a particular name or sign. So we have also discussed in the last class that advertisement triggers. It often shows the images of the lifestyle of rich people and seldom show us the reality of people living people's life that we see around us. This is one of the basic disadvantages of the advertisement.
and we have focused how advertisement triggers our emotion, how in advertisement, like emotion, human emotions are being like flipped with, so that the sales can be targeted, sale can be hit it, and the revenue of the particular brand or particular production house can be enhanced. Lot and lot of money is like being spent on advertisement to raise the sales, and that's why this cost is added into the this price of a product. And this advertisement costing enhance the price of a particular product. That's why always the branding, the branded things are more expensive comparatively to the unbranded products. The products which are not advertisement. आपको market में जो product की advertisement नहीं हो रही है वो relatively, comparatively lower price पे मिलेंगे उन products से जिनके अंदर advertisement जा रही है. क्यों? क्योंकि advertisement की भी cost जो होती है वो उसके अंदर added होती है. राइट इसके अलावा उनकी पैकिंग होती है, उस सब की कॉस्टिंग भी होती है, लेकिन एडवर्टीजमेंट में भी एक बहुत ही अच्छा खासा जो उनका मनी होता है वो लगा होता है. सो वी हैव अंडरस्टूड बाय नाउ दैट एडवर्टीजमेंट्स प्ले अ बिग रोल इन आवर लाइफ बिकॉज वी नॉट ओनली बाय प्रोडक्ट बेस्ड ऑन आवर कैलकुलेशन, वी actually we do buy products based on the role of advertisement, based on the influence of the advertisement. Like because we sometimes we have like certain brand influences the way in which we think about ourselves, our family or our friends or even about the strangers. If somebody is using branding thing, we have an assumption in our mind he is well settled or well off person, because that's why he is spending so much money to get the branded products. But truth may be something else. It can be that person is not that much capable, but he is greatly influenced by the advertisements and the branding, and that's why he is getting all these things by whatever way. So, जो हमारे judgmental हो जाते हैं हम advertisement की वजह से, right? So, it is therefore very important to know how advertisement work and understand what it's does before we choose to buy the product that advertisement sell. As we have discussed in the last class also, it is like our responsibility as a aware consumer that we just check, we counter check whatever being advertised by a particular product. Is it the reality or is it just a fake trick to target our emotions to enhance the sales of a particular brand. तो उस चीज को check करना है. We have to check the availability of the product with our requirements, our budgets and number of things are there. And then we should like finalize for a particular product. I am not saying that advertisement is all bad. Advertisement to some extent is also good because it is bringing up. We have last time discussed about the scenario with that what you have told me, washing powders ki ek dusre ko criticize bhi karte hain. So in that way advertisement is bringing up the negatives of one product which is done by another brand. तो वो आपको नेगेटिव्स भी बता रहे हैं. तो ऐसा नहीं है कि एडवर्टीजमेंट इज ऑल बैड. इट इज एक्चुअली गुड फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू कि वो प्रोड्यूसर को भी अपनी सेल एनहांस करने के लिए हेल्प कर रही है और कंज्यूमर को भी जो वेरियस ऑप्शंस अवेलेबल हैं, वेरियस ऑल्टरनेटिव्स किसी भी सर्विस के या गुड के अवेलेबल हैं मार्केट के अंदर, उससे अवेयर करा रही है. जो भी रिसेंट स्कीम्स कंपनी ऑफर दे रही है, यू सी लॉट ऑफ स्कीम्स आर बीइंग इंट्रोड्यूस्ड ऑन वेरियस प्रोडक्ट्स. सो एडवर्टीजमेंट इज लाइक मेकिंग अस अवेयर अबाउट दोज स्कीम्स सो दैट वी कैन यूटिलाइज इट, राइट? तो इन दिस वे it influence. In short, we can say that an advertisement, like it is a very important part of getting people to buy a brand, right? So now it is our responsibility. We have to see, we should not just get allured by seeing any advertisement. We should be very practical. We should be very alert and see the what are the advantages of that and disadvantages of particular product. And then we should
choose a product which is available in the market and which suits our budget, our emotions, and there are a lot of many factors which we need to consider while going for a particular product. Okay, so this we have done in the last session. It was just a recap of that. Now today we are focusing on two points. First of all, we will understand how does an advertisement get made. As I told you that a lot of money goes in advertisement. So ye jo advertisements hain, there is a little mistake in the spelling. Let me correct that for you. So how does an advertisement get made? आपकी जो advertisement है वो किस तरह से बन रही है उसके पीछे का scenario समझने के लिए भी हमारे को let's see in this session कि how these advertisements are like made. As I told you that lot of money goes in making an advertisement. Because कोई भी company जो है अपनी sales enhance करती है, हमने समझ लिया. तो advertisement कैसे बनती है? Because एक एडवर्टीजमेंट बेसिकली उसका एम होता है टू गेट द पीपल टू बाय अ पर्टिकुलर ब्रांड. मीन्स बेसिकली व्हाट डज इट मीन्स दैट आफ्टर सीइंग दैट एडवर्टीजमेंट पीपल शुड वांट टू बाय दैट पर्टिकुलर ब्रांड. किसी भी, मान लीजिए अगर हम फॉर एग्जांपल अगर हम किसी भी सोप की एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, अगर आई एम मेकिंग एडवर्टीजमेंट फॉर अ सोप, तो मेरा टारगेट ये है कि जितने भी लोग वो एडवर्टीजमेंट देखें वो लोग सोप जब भी उनको रिक्वायरमेंट हो तो वो पर्टिकुलर ब्रांड करें. सपोज आई एम ब्रांडिंग, आई एम लाइक मेकिंग एडवर्टीजमेंट फॉर लक्स कंपनी. ओके, so what would be my focus? My focus would be that after seeing an advertisement people should go and they should say ki mujhe Lux de dijiye. They should not say ki mujhe ek soap de dijiye, because whenever a consumer will ask for a soap, the retailer or the shopkeeper will give option, kaun sa soap chahiye, Lux chahiye, Lifebuoy chahiye, Dove chahiye, what do you want. So wo cheez aani hi nahi chahiye. Advertisement itni powerful honi chahiye कि जो वो प्रोडक्ट की जो ब्रांड है वो लोगों के माइंड में इम्बाइब हो जाए और वो जब भी उनको सोप की रिक्वायरमेंट हो दे शुड आस्क द शॉपकीपर कि गिव मी डव और गिव मी लव दिस लक्स, सो दैट दे कैन गो एंड आस्क फॉर दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट. सो दिस इज द मेन टारगेट ऑफ मेकिंग अ एडवर्टीजमेंट, राइट. सो नाउ this advertisement houses, they have to decide on what images, what text, what personal emotion they should use to sell the product. और वो ऐसे ही वो लोग नहीं randomly नहीं select कर रहे, उसके पीछे अच्छा खासा survey होता है. There is a team which is working behind this. वो लोग market का survey करते हैं, ठीक है, किसी भी product को launch करने से पहले जो branding जो ये advertisement agencies हैं वो consumer की profile को check करती हैं कि किस तरह का consumer उस particular market में है, ठीक है, क्योंकि उसको उसी ऑडियंस को टारगेट करना है. तो वो उस पर रिसर्च करते हैं, उसको रिसर्च करने के बाद, उस चीज को रिसर्च करने के बाद, वो सर्वे कंडक्ट करने के बाद कुछ एनालिसिस निकालते हैं कि ये क्लास है या इस एज ग्रुप का ये टेस्ट है, उनको इस तरह के प्रोडक्ट चाहिए, जो मार्केट के अंदर अदर ऑप्शन अवेलेबल होती है वो उसको भी चेक करते हैं, उनके नेगेटिव्स को भी ढूंढ के लाते हैं ताकि जब वो अपना प्रोडक्ट को की एडवर्टीजमेंट को लॉन्च करें तो वो उनके नेगेटिव्स को फोकस करें और अपने उससे उसका उसके ऑपोजिट अपनी जो पॉजिटिविटी है उसको एनहांस करके शो करें. तो इस तरह की दिस इज ऑल रिसर्च विच गोज बिफोर मेकिंग एन एडवर्टीजमेंट. देयर इज ऑलवेज अ क्रिएटिव टीम ऑफ एन एजेंसी विच लाइक थिंक ऑन ऑल दी सब्जेक्ट. दे कलेक्ट द डाटा, देन दे प्रिपेयर लाइक प्रेजेंटेशंस वगैरह बनाते हैं, विजुअल्स बनाते हैं और वो विजुअल्स को पहले टेस्ट भी करते हैं कई बार टारगेट्स के अंदर, उनके रिव्यूज भी लेते हैं और फिर अगर एक बहुत ही बड़े स्केल पे उनको लॉन्च करना है तो वो जितनी भी वेरिएशन, जितनी भी उसके अंदर अपडेशंस होती हैं उसको करने के बाद उस चीज को लॉन्च किया जाता है. तो यू नो फॉर मेकिंग अ एडवर्टीजमेंट सक्सेसफुल देयर आर लॉट्स एंड लॉट प्रोसीजर्स विच हैपन एंड देयर
इज देयर आर क्वालिफाइड पीपल फॉर मेकिंग देम, क्योंकि उनको उन्होंने सर्वे किया, उन्होंने पूरा प्लान किया, उन्होंने मार्केट को रीड किया है, उन्होंने अपनी एडवर्टीजमेंट को पहले विजुअल्स के थ्रू टेस्ट भी करा लेते हैं, लाइक पैम्पलेट्स बना लिए, लोगों से आइडिया ले लिया कि ये सोप है, ये कॉन्सेप्ट है, लोकल एक सर्वे कर लेते हैं, उसके बाद उसके अंदर अगर कुछ उनको लगता है कि नहीं कुछ चीज है जो लोगों को समझ नहीं आ रही, तो वो उसके अंदर अपडेशंस भी कर लेते हैं एंड देन दे विद फुल फ्लैश दे लॉन्च द प्रोडक्ट इन द मार्केट. एंड व्हाट हैपेंस विद ऑल दिस थिंग्स, लॉट ऑफ मनी इज इन्वॉल्व इन ऑल दिस थिंग, बट व्हाट हैपेंस, द रिजल्ट इज फैंटास्टिक व्हेन आफ्टर डूइंग सो मच रिसर्च एंड वर्किंग सो प्रिसाइजली ऑन अ पर्टिकुलर ब्रांड, व्हेन दे लॉन्च दैट ब्रांड, व्हेन दे एडवर्टीज दैट, व्हेन वी ब्रॉडकास्ट दिस एडवर्टीजमेंट, इट रियली रियली एनहांस द सेल्स ऑफ दैट पर्टिकुलर प्रोडक्शन हाउस, क्योंकि वो इतना सटीक एडवर्टीजमेंट बना है कि वो लोगों को अपील करती करती है. ठीक है, आप देख रहे हैं इसके पीछे की, इट इज नॉट समथिंग विच इज डन रैंडमली, इट इज समथिंग विच इज वेरी वेल प्लान्ड एंड देन डन, बिकॉज ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी इज इन्वॉल्व एंड देयर टारगेट इज टू एनहेंस द सेल. तो इसके पीछे एक पूरी टीम्स रखती है. इफ यू जस्ट सर्च आउट, यू विल फाउंड दैट देयर आर वेरियस बिग एडवर्टीजमेंट हाउसेज विच आर वर्किंग ऑन दिस. Right, so this was about how the advertisements are made. Pura process humne samjha. If you go through on page number 86 and 87, you will see a picturization of a production house, जिसके अंदर वो एक अपना lovely soap जो है launch करने के लिए एक prominent advertisement agency को job मिली है. आप देखेंगे कैसे वो discuss करते हैं पहले market survey के लिए, उसके बाद कैसे वो जो result आता है उसको analyze करके एक sample advertisement बनाते हैं, फिर उसको कैसे वो check करते हैं और टेस्ट करते हैं टारगेट ऑडियंस के बीच में, और उसके बाद जब मार्केट एजेंसी, जब मार्केटिंग स्ट्रेटजीज जो होती हैं बिल्कुल सक्सेसफुल कंसिडर हो जाती हैं, तो फिर एडवर्टीजमेंट कैंपेन को फाइनलाइज किया जाता है और उसको रिलीज किया जाता है थ्रू वेरियस मीडियाज, लाइक थ्रू वेरियस मीडियाज, प्रिंट मीडिया भी हो सकता है, डिजिटल मीडिया भी हो सकता है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, लाइक तो उससे उसको लॉन्च किया जाता है. तो यू शुड रीड दिस डायलॉग बॉक्स, इट विल गिव यू अ गुड लाइक ओवरव्यू ऑफ हाउ दिस एडवर्टीजमेंट्स गेट मेड. सो दिस वाज अबाउट लाइक कमर्शियल एडवर्टीजमेंट. डू यू नो दैट देयर आर सोशल एडवर्टीजमेंट ऑल्सो? Social advertisements refer to the advertisements made by the state or private agencies that have a larger message for society. राइट उसके लिए क्या क्या समझाना चाहती हूँ कि जो सोशल एडवर्टीजमेंट होती है वो ऐसी एडवर्टीजमेंट्स होती है जो स्टेट गवर्नमेंट या आपकी गवर्नमेंट या प्राइवेट एजेंसीज बनाती हैं और लार्जेस्ट मासेस को अपील करती हैं. और वो किस लिए होती हैं? वो इसलिए होती हैं कि जो सोशल इश्यूज हैं उन चीज को लोगों को अवेयर कराया जा सके. लाइक यू नो दैट लार्ज प्रोपोर्शन ऑफ पॉपुलेशन इज स्टिल इलिटरेट, राइट? दे आर स्टिल नॉट एजुकेटेड. सो अगर आपको मैसेज कन्वे करना है तो एडवर्टीजमेंट, द सोशल एडवर्टीजमेंट इज अ वेरी गुड वे ऑफ डूइंग दैट. आप वेन एवर वी गो टू सी वॉच अ मूवी, वी ऑलवेज सी दैट एडवर्टीजमेंट, सोशल एडवर्टीजमेंट सेइंग दैट स्मोकिंग इज इंजीरियस फॉर हेल्थ एंड देयर इज वेरियस अदर एस्पेक्ट्स विच आर बीइंग डिस्प्लेड, ताकि लोगों को अवेयर कर सके. वो लोग जो कि टच में नहीं है, जो कैपेबल नहीं है कि वो बुक से रीड करके या रीडिंग मीडिया से करके, उनके लिए आप टीवी या एडवर्टीजमेंट, ये सोशल एडवर्टीजमेंट देखते हैं टीवीज में, रेडियोज में ब्रॉडकास्ट होते हैं मैसेजेस, राइट? प्रिंट मीडिया भी यूज किया जाता है कि आपको अवेयर करने के लिए सोशल फैक्टर्स से. तो लाइक ये हमारा मतलब डेमोक्रेसी के लिए बहुत हेल्पफुल भी है और ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल भी प्ले करता है. तो दिस सोशल एडवर्टीजमेंट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, जस्ट गो थ्रू दिस टॉपिक ऑल्सो. नाउ वी आर लेफ्ट विद एंड वी नीड टू थिंक दैट How do you think is the target audience? Who do you think is the target audience for the social advertisement below? Aapko on page number 88, you will see two social advertisements are being displayed in this page. However fast you try, the train is always faster than you.
सो आप देख रहे हैं इसके अंदर एक ट्रेन है, रेलवे क्रॉसिंग दिखाई गई है जहां लोग जो है वो क्रॉस करने की, रेलवे ट्रैक को क्रॉस करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो उसको उसके इल इफेक्ट्स दिखा रहे हैं कि आपको अलर्ट रहने के लिए सिखा रहे हैं. तो जनरल पीपल आर द लाइक टारगेट ऑडियंस इन दिस एंड व्हाई दिस मैसेज इज लाइक बीइंग शॉट टू मेक पीपल अवेयर कि वो जो कई बार ये जो ट्रैक को क्रॉस कर रहे हैं, ट्रेन आ सकती है, एक्सीडेंट हो सकते हैं, डेथ हो सकती है, जो लोग जानते हुए भी कई बार जो है इस तरह की गलतियां करते हैं, तो जस्ट इस चीज से उनको अवेयर कराया जा रहा है कि नहीं आप ऐसा मत कीजिए. राइट, जो सोशल इश्यू होते हैं लाइक कोविड है, कोविड के लिए आप देख रहे हैं कितनी एडवर्टीजमेंट हो रही है सोशल डिस्टेंसिंग. इवन इफ यू गो पिक अप अ फोन यू नीड टू मेक अ कॉल वंस और ट्वाइस दिस कोविड अवेयरनेस मैसेजेस विल लाइक टेलीकास्ट ऑन योर दिस टेलीफोनिक कॉल, आपको बोला जाएगा क्यों, जस्ट टू पुट इट इन योर माइंड अगेन एंड अगेन. सो एडवर्टीजमेंट इज लाइक वॉट इट इज देयर फॉर, इट इज फॉर इम्बाइबिंग अ पर्टिकुलर थिंग, एक सबकॉन्शियस माइंड में भी आपके फीडअप करने के लिए होता है. राइट, सो नाउ नेक्स्ट वी नीड टू टॉक अबाउट एडवर्टीजमेंट एंड डेमोक्रेसी. राइट, एज वी हैव डिस्कस दैट एडवर्टीजमेंट इज अ प्रोडक्ट, advertising a product costs a lot of money. Usually, crores of rupees are spent on advertising a brand. You will say, how ma'am, all these analyses, all this shooting aur ye sab, and you know that humne dekha tha ki celebs ko bhi liya jata hai. क्योंकि लोग बहुत इंस्पायर्ड होते हैं, लोग बहुत कीनली फॉलो करते हैं अपने जो आइडियल्स होते हैं, जो उनके मूवी स्टार, क्रिकेट स्टार, स्पोर्ट्स स्टार्स, व्हाटएवर जो स्टार्स होते हैं, या उनकी जो प्रोमिनेंट सोशल फिगर्स होती हैं, उनसे बहुत इंस्पायर होते हैं, तो बिग प्रोडक्शन हाउस उनको हायर करते हैं अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए, ताकि लोगों के माइंड में ये चीज आए कि आर हीरो और आर सुपर द पर्सन फ्रॉम विच वी आर इन्फ्लुएंस्ड और द पर्सन हुम वी लव is using this particular product, so we should go, they blindly go after this. So to target this emotion, they like hire big celebs to advertise their product, and these celebs in turn charge lot and lot of money for this. So producing an advertisement in the media is very very expensive, and because of this companies like क्या कर रही हैं, अगेन एंड अगेन आपको आपके माइंड में स्टिक कर रही हैं अपनी सेल एनहांस करने के लिए. बिग प्रोडक्शन हाउस कैन मैनेज दिस थिंग, दे कैन लाइक मैनेज द कॉस्टिंग ऑफ एडवर्टीजमेंट, दे कैन दे बिकॉज उनका सेल्स इतना होता है कि वो कर सकते हैं. बट डू यू थिंक दैट स्मॉल बिजनेस हाउसेस who do not have money to show their product on TV or national newspaper or magazine, like the simple people, simple small petty businessmen who are like doing business of making papad or jam or pickles or and matlab very basic things, and with very less amount if they are doing this thing, do you think they can like advertise or compete a big house, production house? No, they can't. Right, तो इस तरह से इन अ डेमोक्रेसी इन विच ऑल पीपल आर इक्वल एंड शुड बी एबल टू लेड अ लाइफ ऑफ डिग्निटी, एडवर्टीजमेंट टेंड टू प्रमोट अ सर्टेन लैक ऑफ रिस्पेक्ट फॉर पुअर. यानी कि जिनके प्रोडक्ट जो है एडवर्टीज नहीं हो रहे, क्या उनके प्रोडक्ट्स जो है वो अच्छे नहीं हो सकते, हाइजीनिक नहीं हो सकते, क्या ऐसी बात है? तो दे आर नॉट द फेसेस वी मोस्ट ऑफन सी इन एडवर्टीजमेंट, एंड वी सो वी टेंड टू डिसमिस देयर लाइफ एज वर्थलेस. लोगों के अंदर ये जो एक एक फीलिंग आ जाती है इसकी कि हमारे प्रोडक्ट एडवर्टीज नहीं हो रहे, तो उनकी सेल्स भी डाउन जाती हैं, तो उनके अंदर कहीं ना कहीं वो फीलिंग रहती है कि यार वी आर नॉट एट अप टू द पार. तो एक जो सेल्फ एस्टीम है वो उनकी डिस्ट्रॉय होती है इसके अंदर से. Advertising, because it appeals to personal emotion, can tend to make people who cannot afford certain brand feel bad. मेरा budgeting नहीं है, लेकिन मुझे पता है मैं उस budgeting, मेरी budget की वजह से या मेरा जो मेरी जो life है उसकी वजह से मैं particular brands नहीं ले सकती. I can't wear Reebok, I can't go for like Levi's, I can't have a bag from a particular big house. So what this will do, this will make me feel bad ki if I am not providing my child with the branded products, and mere ghar ke andar bhi tension hai, mera bachcha bhi nahi mujhe acha samjhega ki hamare parents to hame achhi branding cheez wale leke nahi de rahe, mujhe Firefox ki bicycle nahi dilayi unhone, aur mujhe bhi bura lagega kyunki my family will be like unhappy.
एवरीबडी वॉन्ट्स देयर लव वंस टू बी हैप्पी, लेकिन वो नहीं हो पाएगा तो मुझे भी बुरा लगेगा. तो इस तरह से मेरा सेल्फ जो एस्टीम है या जो मेरा पीस है वो डिस्ट्रॉय होगा. एडवर्टीजमेंट ऑलवेज फोकस ऑन द लाइफ ऑफ रिच एंड फेमस, एंड सम हाउ दे आर लाइक डूइंग, दे आर मेकिंग द इश्यू ऑफ पॉवर्टी, डिस्क्रिमिनेशन, डिग्निटी, दे आर लाइक मेकिंग पीपल फॉरगेट अबाउट दिस. एंड विच आर दीज इश्यूज, दिस इश्यूज ऑफ पॉवर्टी, डिस्क्रिमिनेशन, डिग्निटी, दीज आर सेंट्रल टू द फंक्शनिंग ऑफ इक्वालिटी इन अ डेमोक्रेसी. तो सम हाउ दिस एडवर्टीजमेंट इज हैम्परिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ इक्वालिटी इन अ डेमोक्रेसी, विच इज वेरी वेरी डेंजरस, राइट? So what we need to understand by reading this chapter, we need to understand that we have to be smart and we have to be very, very aware. We need to be as a like responsible citizens of a democratic society. It is very important for us to be aware of strong influences that advertisement has on our life. By critically understanding what advertisement do, we can make better decision about whether we wish to buy a product or not, whether there is any requirement for buying that product or not. So we have to be very rational. I'm repeating that it is not all bad about advertisement. It has its own positive points. But then it influences people's mind to very, very in the far-reaching extent. That should not be there. We should be rational enough to see the advertisement and then make like rational judgment whether whatever is being advertisement is up to the mark. Is this the fact? We need to analyze and then we need to make choice. So this chapter in itself is very important, not only from the exam point of view. This is important for you. It is making you aware, right? And हम कई बार advertisement से allure होकर अपने parents पे या अपनी मतलब अपनी family में pressure बनाते हैं कि हमें यही product चाहिए, हमें यही pen चाहिए, हमें यही चीज चाहिए. तो वो हमारे घर की harmony को जो है disturb करती है. तो आप analyze कीजिए कि क्या ये product वाकई मेरे लिए इतना useful है, क्या इससे really मेरी life में miracle हो रहा है, और अगर वो वाकई अच्छा है देन गो फॉर इट, अगर नहीं है तो जस्ट ट्राई एंड अंडरस्टैंड. सो आपकी पर्सनल अंडरस्टैंडिंग भी ये एनरिच करेगा. सो दैट्स ऑल इन दिस चैप्टर एंड आई वुड टेक द डाउट्स इन द डाउट क्लास, बी प्रिपेयर्ड विद दैट. एंड दैट्स ऑल फ्रॉम माय एंड फॉर टुडेज लेक्चर. बाय फॉर नाउ.